गैंग रेप पीड़िता है, जो मर्डर जिस बेटी का कर दिया गया, उस बेटी के परिवार को कांसीराम योजना के अंतर्गत एक मकान अगर दे दिया जाता उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के द्वारा, तो शायद इनका ईगो हर्ट नहीं करता। वो उस बेटी के द्वारा चलाया गया है, जिनके पार्टी में आज हम बीएसपी पार्टी में काम करने जा रहे हैं, तो निश्चित रूप से उनकी चीजों से प्रभावित हूं। और मैं एक बात कहूंगी कि जिस देश के अंदर अस्पृश्यता के आधार पर मेल पर्सन को भी अछूत माना जाता था और बेटियों को तो और भी पिछले ढकेल दिया जाता था, वो बेटी फ्रंट पर आकर के एक देश के सबसे बड़े राज्य की 4 बार मुख्यमंत्री बनती है और 5वीं बार मुख्यमंत्री बनने जा रही हैं। तो ऐसी बेटी से मैं डेफिनेटली प्रभावित हूं, तो इसीलिए मैंने भाजपा पार्टी ज्वाइन की। राजनीति में आने की वजह? देखिए, नो डाउट मैं वकालत करती हूँ, वहां पर भी मैं जो पार्लियामेंट में और जो असेंबली में कानून बनते हैं उसका इंटरप्रिटेशन करती हूँ जाकर के उन कानूनों का। लेकिन अगर पॉलिसी मेकिंग का हम हिस्सा बनेंगे तो शायद मुझे लगता है कि हम और अच्छे लेवल पे चीजों को कर पाएंगे। डेफिनेटली इसीलिए मैं पार्टी में ज्वाइन किया है। क्या चुनाव भी लड़ेंगी? क्या कुछ बात हुई है पार्टी में कि चुनाव भी लड़ेंगी आप? देखिए, अभी मैंने पार्टी ज्वाइन की है। ये जो पार्टी के बड़े लीडर्स हैं वो लोग निर्धारित करेंगे और मेरा ये मानना है कि मैं सिर्फ और सिर्फ काम करना चाहती हूँ बहन जी के नेतृत्व में, इस समाज के अंदर, देश के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर। और अभी मेरा वही विजन है, बाद में देखा जाएगा। और मुझे लगता है कि सिर्फ चुनाव लड़ना ही पॉलिटिक्स नहीं होता है। एक सवाल लेना चाहेंगे। देखिए, समाजवादी पार्टी की अगर बात करें, उनके परिवार की एक बहू अपर्णा यादव ने भाजपा ज्वाइन की। इसके बाद में स्वामी प्रसाद मौर्य जो है वो भाजपा छोड़ के सपा में गए। वो भाजपा को काफी कुछ कहते हैं, लेकिन उनकी बेटी संघमित्रा मौर्य अभी भी भाजपा में है। और अब भाजपा इन दोनों की तस्वीर दिखाकर ये मैसेज दे रही है कि बेटियां खुद को भाजपा में सुरक्षित महसूस करती हैं, इस वजह से वहां पर है। क्या संघमित्रा मौर्य और अपर्णा यादव 2 ही बेटियां हैं बीजेपी पार्टी के पास में? और पूरे उत्तर प्रदेश में फिर सरकार क्यों चला रहे हैं? अभी तक उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर को इस्तीफा दे देना चाहिए था और बोल देना चाहिए था कि अपर्णा यादव और संघमित्रा मौर्य हमारी 2 ही बेटियां हैं पार्टी की, बाकी हम इस्तीफा देते हैं क्योंकि हम उत्तर प्रदेश की अन्य बेटियों को सुरक्षित नहीं कर सकते। तब तो आप हाथरस की बेटी को रात में 2:30 बजे केरोसिन डाल करके जलवा रहे हैं अपने प्रशासन के द्वारा, और उस डीएम को अभी तक इन्होंने सस्पेंड नहीं किया है। और बाकी 100 मोटो कॉग्निजेंस माननीय उच्च न्यायालय ने लिया है, जिसको मैं केस को हैंडल कर रही हूँ हाई कोर्ट में। और माननीय उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ये भी प्रॉमिस कर रहे थे कि हम आपको कंपनसेट करेंगे। मैं बार बार कोर्ट से रिक्वेस्ट कर रही हूँ, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से एफिडेविट आता है और वो कहते हैं हम नौकरी नहीं दे सकते हैं। क्यों नहीं दे सकते हैं? SC/ST एक्ट में ये प्रोविजन है, लेकिन आप उस एक्ट के तहत भी नहीं दे सकते क्योंकि आपका ईगो क्लैश कर रहा है। एक कानपुर में बेटी को 10वीं मंजिल से फेंक दिया जाता है, उसके अलावा अभी मिर्जापुर में 9 साल की बच्ची के साथ गैंगरेप करके उसका मर्डर कर दिया जाता है। ये सब बेटियां नहीं है। अगर ये आकर के फ्रंट पर उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ये बोल दें कि हमारी सिर्फ 2 बेटियां हैं, तो मैं कहूंगी कि आपको तो अभी इलेक्शन तो बाद में, आपको अभी इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि ये आपके स्टेटमेंट जो है वो कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है। इस देश की 49% महिलाओं की आबादी है। मैं हूँ, बहन मायावती जी हैं, और भी बेटियां, उनकी पार्टी में और भी तो बेटियां हैं। वो तो आप तो सबका अपमान कर रहे हैं, सिर्फ 2 बेटियां दिखाई दे रही हैं आपको। शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थी हमारे साथ में सीमा कुशवाहा, जिनका साफ कहना है कि बसपा में वो आ जरूर रही है, लेकिन कोई टिकट को लेकर डिमांड नहीं रखी है।